अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को तंदुरुस्त रखे, आने वाली हर परेशानियाँ दूर रहे। चलें, ये हमारे पास इस टाइम पे विट्स आई है 2018-21 मॉडल है। इसका जो पिछला हब है व्हील का बैरिंग, वो हम जा रहे हैं चेंज करने के लिए। ये है जी व्हील का बैरिंग, पिछला हब है। और ये आवाज़ बहुत कर रहा था, अभी हो सके मैं आपको आवाज़ सुना दूँ। ये देखें, बिल्कुल बैरिंग आवाज़ कर रहे हैं। इसके बैरिंग भी चेंज करेंगे, साथ साथ इसके जो ब्रेक शू हैं, ब्रेक शू भी फारे के हैं और ब्रेक शू भी चेंज करेंगे। तो गाड़ी जब चलने में, जब गाड़ी चल रही थी उस टाइम पे, जैसे आप गाड़ी की स्पीड जितनी बढ़ाते हैं तो उसी हिसाब से ये गूंज करता है, जहाज़ के तरह वूं। तो मसला करने का ये, तो ये तो प्रैक्टिकल है। हम इस चीज़ों को जो है चेक कर लेते हैं। गाड़ी वाला परेशान होता है भाई यार इसके अंदर प्रॉब्लम क्या होता है, बहुत शोर कर रही है गाड़ी। तो इस टाइम पे हमने गाड़ी वाले को भी दिखा दिया है इसके, और इसको जो है हब जो है वो अभी हम चेंज करने वाले हैं। तो इंशाल्लाह साथ साथ जो है ना वो देखते हैं। अब इसको खोलते हैं, खोल के दिखाते हैं। इसमें होता है सेंसर वाला, ये पीछे सेंसर लगा होता है, ये देखें बिल्कुल। तो अभी ये निकलेगा तो बाहर इंशाल्लाह इसको देखते हैं। चलें, ये अब हमने निकाला है, अभी इसका सेंसर निकालते हैं बाहर। ये अब निकाला इसका, और ये हम लेके आएंगे दूसरा, और काबली लेके आएंगे, ये चेंज मारेंगे इसके अंदर। तो इंशाल्लाह दूसरा हब आता है, आपको दिखाते हैं। अच्छा, ये आपको मैं बता रहा था, ये इसकी गिरे पे इसकी सेंसर वाला है ये, ठीक है। इसमें कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको वो इंडिकेटर शो करेगा। चलें जी, यहाँ पर हब आ चुके हैं, ये देखें बिल्कुल। अच्छा जी, इसका जो कोड होता है ना, ये नज़र आ रहा है आपको 8954, और यही इसमें आ रहा है 8954452024 ये सेम कोड होते हैं। अगर इनमें कोई फ़र्क आएगा तो आपका ये लाइट जलेगी फिर इसकी। तो अभी ये आगे आ चुके हैं, अभी जो ना हब इसके लगाने जा रहे हैं। ये है काबली, ठीक है, और पीस बहुत अच्छा पीस मिला है। जेन्युइन चीज़ है कि वो चाइना के जो होते हैं वो चलते नहीं है, और बहुत जल्दी आवाज़ कर जाता है। अभी हम ये फिटिंग करेंगे, फिटिंग करके इंशाल्लाह आप लोगों को वहाँ पर हब की जगह भी दिखाएंगे क्या क्या काम हो रहा है वहाँ पर, और इंशाल्लाह हमारे साथ रहिएगा। चलिए जी, यहाँ पर जो है ना अभी हम हब जो है इसका कंप्लीट कर चुके हैं। ये देखें माशाल्लाह, अभी कोई आवाज़ नहीं है। मैंने खोलते टाइम आपको मैंने आवाज़ चेक करवाई थी। यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुका है। अभी इसकी गिरे पे पीछे की सेंसर के, ये देखें बिल्कुल सेंसर इसका पीछे लगा हुआ, ये अभी ये लॉक हो गया। तो अभी ये ब्रश को फिट कर रहे हैं इसके अंदर। चलें जी, यहाँ पर जो है ना फिटिंग हो चुकी है। यहाँ पर ये लेफ़्ट साइड की है, ये देखें बिल्कुल, और हमने राइट साइड की कंप्लीट कर दिया था। और ये लेफ़्ट साइड का सारी फिटिंग हो गई है A to Z। चलें, नाज़िर भाई को इजाज़त दें। उम्मीद है मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।